ऐसे पक्षी जिनकी आवाज सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। तो अभी इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दो अगर आप अपनी मॉम से प्यार करते हो तो, नहीं तो ये मकड़ी आपको काट लेगी। नंबर 1, ब्लैक कॉलर स्टारलिंग। इस पक्षी की आवाज सुनने पर ऐसा लगेगा जैसे कोई छोटा बच्चा जोर जोर से रो रहा हो। नंबर 2, हॉर्न स्क्रीमर। जब ये पक्षी अपनी आवाज निकालता है तो ऐसा लगता है जैसे कोई गधा चिल्ला रहा हो। नंबर 3, कैसोबेरी। कैसोबेरी की आवाज सुनने पर ऐसा लगेगा किसी ने भोपू बजा दिया हो।